हेलो नमस्कार दोस्तों। तो भजन तत्व ऑफिशियल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक 6, जिसका टॉपिक का नाम है हिचकी। तो हिचकी एक बहुत अच्छा टॉपिक है और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसमें अक्सर लोगों को जानना चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग बोलते रहते हैं कि हमको वो याद कर रहा है, वो याद कर रही है, इसीलिए हमको हिचकी आ रहा है। ऐसा कुछ नहीं है। और अगर जितनी ज्ञान की बातें जानेंगे, जितनी कॉमन सेंस होगी, उतनी ही आपके लिए अच्छा, हमारे लिए अच्छा। और आप लोगों को तो पता ही होगा कि साइंस और मेडिकल किसी के बातों पर नहीं, वो लोग अपने रिसर्च पर डिपेंड करते हैं। तो चलिए हिचकी के बारे में जानने के लिए टॉपिक पर बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। टॉपिक नंबर 6, हिकॉप्स यानी कि हिचकी। हिचकी हमारे शरीर का रिफ्लेक्टिव एक्शन है, यानी कि प्रतिवर्ती क्रिया है। हमारे पेट में डायफ्राम की मांसपेशियों का सिकुड़ना अनियमित हो जाने पर हमें हिचकी आती है। यानी कि जो हमारे डायफ्राम है, उसका आपसी बैलेंस जब बिगड़ जाता है, जब अनियमित रूप से काम करने लगता है, तब जाके हिचकी आती है। इनके क्या क्या कारण हो सकते हैं, चलिए देखते हैं। एल्कोहलिक यानी कि शराबी या अत्यधिक कार्बोनेटेड फ्रूट का सेवन से, और अधिक भोजन करने से, और जो खाना है उसको जल्दी जल्दी खाने से, और ज़्यादा मसालेदार खाने से, अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग इत्यादि से। मतलब अधिक तनाव, डिप्रेशन हो गया, और उत्तेजना मतलब जो ओवर एक्साइटेड रहता है, उससे भी हिचकी आता है। गैस्ट्रो इंटेस्टिनल कंडीशन खराब होने से, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज होने से, और ट्यूमर या इन्फेक्शन से भी होता है, और किसी नर्व का डैमेज होने से, कुछ दवाओं का सेवन से भी होता है। हिचकी आने का यही सब मुख्य कारण है। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज आप जान चुके होंगे कि हिचकी किस कारण से आता है, और किसी की याद करने से नहीं आता या किसी की याद करने से नहीं आती है। तो ये सब सोच की बात है दोस्तों। तो मेडिकल लैंग्वेज में आप लोगों को पता चल ही गया होगा किस कारण से होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलते हैं, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।